केदारनाथ यात्रा में मौसम ने बड़ी मुश्किल खड़ी कर दी है। बारिश के कारण सुबह 8:30 बजे से सोनप्रयाग से केदारनाथ की पैदल यात्रा को रोक दिया गया है। बारिश के चलते भूस्खलन का खतरा बढ़ गया है, जिससे जिला प्रशासन ने अतिरिक्त सतर्कता बरतने का निर्णय लिया है। पिछले 2 महीने में केदारनाथ यात्रा मार्ग पर भूस्खलन और अतिवृष्टि के कारण 20 लोगों की मृत्यु हो चुकी है और 20 अन्य लापता है। सोनप्रयाग से केदारनाथ तक का हाईवे और पैदल मार्ग भूस्खलन के लिहाज से अत्यंत संवेदनशील है, जहां हर कदम पर जानमाल की क्षति का खतरा बना हुआ है। 21 जुलाई की सुबह 4 बजे चीरबासा में भारी भूस्खलन के चलते 3 यात्रियों की मौत हो गई थी और 5 अन्य घायल हो गए थे। इसी तरह 31 जुलाई की शाम भी भीमबली से लिंचोली के बीच भारी बारिश के कारण हजारों यात्री फंस गए थे। एसडीआरएफ, एनडीआरएफ, डीडीआरएफ, पुलिस और स्थानीय लोगों की मदद से 13,000 से अधिक लोगों को सुरक्षित निकाल लिया गया है।